अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम एक दिन मेरे नाल। तो आज माशाल्लाह धूप निकली हुई है, तो मौसम इतना तो प्यारा था कि जितने के आप प्यारे हो। तो ठीक है, आप किस जगह पे रहते हो, वहाँ पे धूप निकली या नहीं निकली और मौसम कैसा था, ये कमेंट में लाजमी बताइएगा। तो हम स्टेशन पे बैठे हुए थे, मैं और मेरे सीनियर एडवोकेट अब्दुल्ला साहब है। हम स्टेशन में बैठे हुए थे तो धूप इतनी अच्छी थी, तो हम पैदल चल पड़े ना। तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर तो हम बातें करते करते ही चले गए। रास्ते में हमने देखा, जब हम पहुंच के महल्ला रहमताबाद के आखिर पे पहुंच के, तो वहाँ पे भी हमारी गवर्नमेंट ने जो TMA वाला दफ्तर मतलब कि नई बनाई है सफाई वाली स्कीम, वो सफाई कर रहे थे। ये भी देख के हमें खुशी हुई। दूसरा, हमने नेचर को फील किया, वहाँ पे एनिमल्स थे उनको देखा, मतलब कि ना नेचर को देखना मेंटली तौर पे हम प्रिपेयर हो गए, फ्रेश हो गए। तो इस तरह आप भी ना कभी टाइम निकाल के इस मशीनरी लाइफ से निकल के ना कभी थोड़ा सा टाइम अपने लिए भी निकाला करें, नेचर को महसूस करें।